तो गाइस आज का वीडियो में देखने वाला है वही खतरनाक तरीके से साउंड का चैलेंज। तो भाई ने कतई तबाही तरीके से शुरू कर दिया है। तो अभी देखते हैं क्या होने वाला है। तो कुत्ते के साउंड भी तो बहुत ही तरीके से हो गया, तो गाड़ी का साउंड तो कतई अलग हो गया गाइस। अब क्या ये बेल वाला, अरे कतई खतरनाक भाई। इसके बाद वेनम वाला साउंड आएगा तो देखते हैं। वी आर वेनम। अच्छा तो ये कैसे करेगा? ये तो कतई खतरनाक